पहले कंडीशन इतनी खराब थी कि बैठने में, उठने में, लेटने में दर्द इतना था बहुत ज़्यादा। और चला भी नहीं जा रहा था उसमें? बिल्कुल ना चला जा रहा था, ना हिला जा रहा था। ठीक है, तो अभी अभी बिल्कुल ठीक है। साथ हैं मिस्टर कुलदीप, और ये बैक पेन को लेके आए थे, और इनका काफ़ी सीवियर बैक पेन था और चलना फिरना काफ़ी डिफिकल्ट हो रहा था। मैं एक बार इनको ट्रीटमेंट देता हूँ और फिर इनसे एक बार फीडबैक लेते हैं किस तरह से प्रॉब्लम हो रही है और कितना इम्प्रूवमेंट आया। कुलदीप जी एक बार लेट जाइए। तो मैं एक बार बता देता हूँ, इधर इनका अगर आप चेक करोगे तो ये स्पाइन का जो है, ये जो कर्वेचर होना चाहिए लंबर पे, जिसको लोडिसिस बोलते हैं, वो लॉस है। और इनका जो बैक है वो फ्लैट है। फ्लैट बैक होने की वजह से क्या हो रहा है कि प्रेशर उनका पूरा L5S1 के जॉइंट लेवल पे और SI जॉइंट पे ही आता है। और अगर आप इनका देखोगे तो ये सल्कस, ये PSIS बोलते हैं इसको, ये डीप है और ये सुपरफिशियल है। देखिए ये शैलो है, ये शैलो है और ये काफी डीप है। ये गड्ढा दिख रहा है, ये नहीं दिख रहा है। तो ये क्या है कि ये पहले, अगर मैं दोनों फिंगर्स भी रखूंगा यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं ऊपर नीचे है ऐसे, इस तरह से। तो मैं एक बार इसका करेक्शन करता हूँ और फिर इसके बाद इनसे एक बार जानते हैं कि कैसा फील कर रहे हैं। ब्रीद इन, आउट। ठीक लग रहा है, कंफर्टेबल है? ब्रीद इन, टाइट नहीं करना है ना। हाँ, अपोजिट साइड घूमो, नीचे वाला पैर स्ट्रेट। अल्टरनेटिव। बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो। ब्रीद इन, ब्रीद इन, आउट, ब्रीद इन, आउट। रिलैक्स छोड़ो बॉडी को, लंबा सांस। चलिए, एक लंबा सांस ले लो। मोड़ो। ऊपर से, ऊपर जाओ, छोड़ो बिल्कुल लूज। रिलैक्स छोड़ो बिल्कुल लूज। C7 पे रिलैक्स छोड़ो। ढीला छोड़ो बिल्कुल, लंबा सांस। बस हो गया। तो जैसा मैं आपको पहले दिखा रहा था कि इनका जो सल्कस है दोनों तरफ का इश्यू, ये थोड़ा सैलो था, ये डीप है। लेकिन अभी आप देख सकते हो दोनों साइड में इक्वली है और लेंथ भी दोनों साइड में बराबर आ गई है। पहले ये ऊपर नीचे ऐसे थे, अभी एकदम इक्वल आ गया है दोनों तरफ से। एक बार इनसे खुद जान लेते हैं कि अभी कैसा फील कर रहे हैं। बैठ जाइए।
तो एक बार इनसे खुद जान लेते हैं कि किस कंडीशन में आए थे और अब क्या कंडीशन है, खुद जान लेते हैं। तो आप बताइए कैसा फील कर रहे हो और पहले क्या कंडीशन में आए थे, पहले वो बताइए। पहले कंडीशन इतनी खराब थी कि बैठने में, उठने में, लेटने में दर्द इतना था बहुत ज़्यादा। और चला भी नहीं जा रहा था उस टाइम? बिल्कुल ना चला जा रहा था, ना हिला जा रहा था। ठीक है, तो अभी अभी बिल्कुल ठीक है। झुकने उठने में कोई दिक्कत झुकने नहीं? में कोई एक बार दिक्कत खड़े नहीं। होकर दिखाइए, झुकने में कोई प्रॉब्लम अब कोई दिक्कत नहीं है। झुक के दिखाओ सामने, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं, पीछे की ठीक है। तरफ जाने में अभी कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तो ऑलमोस्ट अभी ये तीसरी बार मेरे पास में आए हैं, 2 बार पहले भी आ चुके हैं, तो ये थर्ड विजिट में इनका लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि विद इन अ सेशन ऐसा रिजल्ट आ जाए। हालांकि इम्प्रूवमेंट आता है, तो अगर जैसे इनसे पूछ लें खुद ही कि आप ये पहले सेशन के बाद कितना इम्प्रूवमेंट था, 30 से 40% कितना इम्प्रूवमेंट था पहले सेशन में? पहले सेशन में 40% था, और दूसरे सेशन आते आते 60%। 60-70% के बीच में था, और आज पूरी तरह से 100। हाँ जी। तो ऐसे ही प्रोग्रेशन आता है। लोग वीडियो देखते हैं, सोचते हैं कि एक सेशन में ठीक हो जाएगा, ये भी गलत होता है। कभी कभी क्या होता है, डिपेंड करता है पेशेंट टू पेशेंट। अगर बहुत नॉर्मल पेन है, थोड़ा बहुत पेन है या कंप्रेशन नहीं है, तो हो सकता है कि विद इन सेशन भी इम्प्रूवमेंट आ जाता है। पर यूजुअली थोड़ा सा टाइम लगता है, बॉडी को भी हील करने के लिए टाइम देना होता है। तो गैप में बुलाते हैं 2 से 3 बार, और उससे काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ जाता है। थैंक यू।